एसबू जिले में प्रबल वर्षा संभावना येलो वार्निंग जारी। नमस्कार फ्रेंड्स, ओडिया टेक टिप्स चैनल को आपको स्वागत करुच्ची। आम चैनल यही सब वीडियो देखापी आम चैनल ओडिया टेक टिप्स को सब्सक्राइब करूँ। वीडियो जदि भल लगे लाइक एवं शेयर करूँ। आसंता 24 घंटा मध्य राज्यर 5टी जिले में प्रबल वर्षा संभावना थिबा भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पूर्वानुमान करिछि। एही जिलागुड़िक मध्य मयूरभंज, बालेश्वर, जाजपुर, भद्रक, केन्दुझर आदि रही। एसबू जिला को सतर्क कर येलो वार्निंग जारी करा जायछि। सेहीपरि आसंता अगस्ट 8 रु 9 तारिख मध्य सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, बरगढ़, संबलपुर, देवगढ़, मयूरभंज, केन्द्रापड़ा, कलाहांडी और बौद्ध आदि जिले में प्रबल वर्षा संभावना रही। एसहित कलाहांडी, कंधमाल, नयागढ़, खोर्धा, संबलपुर, देवगढ़, अनुगुल, केन्दुझर, मयूरभंज, कटक, केन्द्रापड़ा, जाजपुर और भद्रक आदि जिले में वज्रपात आशंका रही। प्रबल वर्षा और वज्रपात आशंका नहीं पाणीपाग विभाग पक्षर येलो वार्निंग जारी करा जायछि। अगस्ट 9 तारिख में बंगोपसागर में आउ एक लघुचाप आसूची। यार प्रभाव में 9 रु 10 तारिख मध्य प्रबल रु अति प्रबल वर्षा संभावना देखी गजपति, गंजाम, कंधमाल, कलाहांडी, बलांगीर और नुआपड़ा और नवरंगपुर आदि जिले में येलो वार्निंग जारी करा जायछि। केवल एतिक नुहे, यही समय दक्षिण ओडिशा रे भी प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। तो फ्रेंड्स, आपण मानक वीडियो केमी लगिला कमेंट बॉक्स में कमेंट करंतु। वीडियो जदि भल लगे लाइक एवं शेयर करंतु और आम चैनल ओडिया टेक टिप्स को जेमि देले भी सब्सक्राइब करंतु। एति कहि मु रहिली, नमस्कार।